हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी डॉक्टर ज्योति पांडे। जब मुंह खोलते हैं तो क्या आपके भी जबड़े में दर्द होता है। जबड़ा का मतलब जब से मुंह जब ये खोले तो इस चीज़ में दर्द होना, इसी को बोलते हैं जॉइंट पेन या टीएमजे पेन। या फिर जब जबड़ा खोलते हैं तो उसमें दर्द का होना। ये कभी कभी क्लिक जैसा साउंड भी आवाज़ आता है। जब भी आप मुंह खोलते हैं कुछ ऐसे क्लिकिंग साउंड है जो आपको सुनाई देता है। तो आज मैं इसी पेन के बारे में आपको बताने वाली हूँ कि उसके होने के क्या क्या कारण होते हैं और या इससे आप कैसे बच सकते हैं या उपचार कर सकते हैं घर पे ही रह के। तो आइए इसी वीडियो को पूरा आगे बढ़ाते हैं। इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहला नंबर रीज़न ये होता है, ये अक्सर बच्चों में देखने को मिलता है लेकिन कभी कभी बड़ों में भी ये देखने को मिलता है। वो सबसे पहला रीज़न होता है स्ट्रेस। जब आपके अंदर एंजाइटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, आप किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, तो उस कंडीशन में नेल बाइटिंग की समस्या जो है वो बच्चों में सबसे ज़्यादा होती है। नाखून काटने लगते हैं, रात में जब वो सोते हैं तो दांतों को पीसने लगते हैं आपस में। तो इससे भी क्या होता है कि जो मसल्स होती है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने लगता है और मसल जो है उसमें स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से भी टीएमजे में पेन होने लगता है। बड़े लोगों में भी जब स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो गुस्से में बहुत ज़ोर ज़ोर से लाउडली बात करने लगते हैं। तो इस कंडीशन में भी टीएमजे में पेन होना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। सेकेंड रीजन होता है कि जब आपका अक्ल का दांत निकलता है तो उस कंडीशन में भी दांतों में दर्द होता है, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि जब आप अपना मुंह खोल रहे हैं तो आपके जबड़े में दर्द होता है। तीसरा जबड़े में दर्द का रीज़न ये है कि कभी भी जैसे अगर कोई एक्सीडेंट हुआ हो या कभी भी कोई फाइटिंग वाइटिंग ऐसा कुछ भी हुआ हो जिसकी वजह से आपके ये जो एरिया होता है यहाँ पे अगर चोट लग गया हो तो उसकी वजह से भी या तो वहाँ के मसल्स में स्वेलिंग हो सकता है या फिर वहाँ का जो बोन है वो टूट चुका है। इस वजह से भी आपका टीएमजे खोलने में दर्द होता है या फिर आप जब जबड़ा खोलते हैं तो दर्द होता है। नेक्स्ट ये है कि बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा पीसने की आदत होती है। जैसे कि आप च्युइंगम अगर बहुत ज़्यादा खाते हैं तो एनी टाइम आपका जो दांत है वो हमेशा अपना काम कर ही रहा है, मसल्स कभी भी रिलैक्स नहीं होने पाते हैं। या जो लोग गुटखा बहुत ज़्यादा खाते हैं तो उनका भी मसल्स जो है वो दिन भर काम करते रहता है, बहुत थक जाता है, जिसकी वजह से भी जब आप मुँह खोलते हैं तो मुंह खोलते ही आपके जबड़े में दर्द होने लगता है। नेक्स्ट रीजन ये होता है कि अगर किसी के भी दांत अनइवन हो, मतलब आड़ा तिरछा दांत हो, वो प्रॉपर अच्छे से उसका ऑक्लूजन बैठ नहीं रहा है। ऑक्लूजन का मतलब होता है कि ऊपर का दांत और नीचे का दांत जो है वो आपस में अच्छे से बैठना, इसी को ऑक्लूजन बोलते हैं। तो अगर ऑक्लूजन उसका प्रॉपर नहीं हो रहा है, किसी तरफ ज़्यादा है किसी तरफ थोड़ा कम है, तो उसकी वजह से भी जबड़े के ऊपर प्रेशर पड़ता है, दर्द जो है वो होने लगता है। नेक्स्ट रीज़न ये होता है कि अगर आपने कोई भी डेंटल ट्रीटमेंट लिया है और ट्रीटमेंट के दौरान आपका बहुत देर तक आपका मुंह जो है वो खुला हुआ रह गया है, उसकी वजह से भी मसल जो होते हैं वो स्ट्रेच कर जाते हैं और दिनों के लिए पेन बना रहता है, जो कि अपने से 1 वीक में या फिर 10 दिनों में वो ठीक हो जाता है। नेक्स्ट रीज़न ये है कि आप जो है अगर दांत बचाने पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, सिर्फ आप अपने दांत को निकलवाते जा रहे हैं, तो अगर एक तरफ का दांत आपका निकलते जा रहा है तो वो दूसरी तरफ का ऑक्लूजन अच्छे से बैठेगा, एक तरफ का ऐसे ही स्पेस जैसा फील होगा, तो वो भी प्रेशर जो है वो बराबर दांतों के ऊपर नहीं पड़ रहा है, इसकी वजह से भी दर्द हो सकता है। नेक्स्ट ये है कि आपके मुंह में कोई भी कैविटी है जो बनी हुई है, आपको उसमें दर्द बना रहता है, तो आप डर से उस तरफ खाना ही नहीं खाते हैं, आप एक तरफ ही खाना खाने लगते हैं। तो अगर आप एक तरफ खाना खाते हैं तो भी आपके जबड़े में दर्द होने लगता है और जब आप अपना मुंह खोलते हैं तो आपके मसल्स जो है वो स्ट्रेच करते हैं और पेन जो है वो बहुत लंबे समय तक रहता है। कम पानी पीने की वजह से भी जबड़े में दर्द होता है। अब आप ये सोचेंगे कि कम पानी पीने का जबड़े से क्या लेना देना है, तो इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप पानी कम पीते हैं तो आपके बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जो ब्रेन के पास ऑक्सीजन प्रॉपर मात्रा में नहीं पहुंचने पाता है और आप बहुत ज़ोर ज़ोर से जम्हाई लेने लगते हैं। जब आप बहुत ज़ोर से मुंह को अपना खोलते हैं तो उस वजह से भी आपके जबड़े में दर्द होने लगता है। नेक्स्ट ये भी है कि जैसे आप जब मुंह को खोलते हैं तो आप एकदम सीधे मुंह नहीं खोलते, जैसे ऐसे ये जिसमें ऊपर और नीचे का जबड़ा जो वो एक साथ खुल रहा है। बहुत लोगों की हैबिट होती है कि ऐसे खोलेंगे या ऐसे खोलेंगे, जब बात भी करेंगे तो अपने मुंह को टेढ़ा करके बात करेंगे, उससे भी मसल्स जो है उसमें स्ट्रेचिंग बना रहता है, वहाँ पे
बोन और मसल्स के बीच में स्पेस बन जाता है, जिसकी वजह से भी जबड़े में दर्द होने लगता है। तो ये तो थे कुछ रीजन जिसकी वजह से जबड़े में दर्द होता है। अब मैं इसके उपचार बताती हूँ जिसको कि आप घर पे रह के ही ठीक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको घर पे रह के ये ट्रीटमेंट करने पे आराम नहीं मिलता है तो आप जल्द से जल्द अपने डेंटिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं। पहले तो कि अगर आपको रात में दांत पीसने की अगर आदत हो जाती है तो आप अपने डेंटिस्ट के पास जाएंगे, वो आपके लिए एक अच्छा सा नाइट गार्ड तैयार कर लेंगे, जिसको लगा के अगर आप सोते हैं तो आपको ये जो पीसने वाली हैबिट है उसमें आपके दांत जो है वो सेफ बचे रहेंगे, जिसकी वजह से जबड़े में दर्द नहीं होगा। कम पानी पीते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी का इंटेक कीजिए, जिससे कि अगर आप जम्हाई लेते हो तो आपको कम से कम जम्हाई है। ऐसे करके ना लो, एकदम ऐसे करके लो, थोड़ा सा प्रेशर दो, थोड़ा सा सपोर्ट दो अपने जबड़े को, जिससे कि ऊपर का जबड़ा और नीचे का जबड़ा पूरा पूरा ना खुले। और बीच बीच में ये ऐसा चेक नहीं करना है, 15 दिनों तक लगातार इन सब हैबिट को फॉलो करना है। नहीं तो आप बीच में जैसे कि आप देखोगे कि कहीं 2 दिन के बाद ये मानोगे कि अरे अब देख लेते हैं कि मेरा जबड़े में दर्द हो रहा है कि नहीं, फिर आप वही चीज़ कर लोगे तो आप पहले जो आप इतने अच्छे से अपना ट्रीटमेंट कर रहे थे उसमें वो फिर से ब्रेक कर जाता है। तो आप ट्रीटमेंट को ध्यान में रखेंगे और साथ साथ बीच बीच में आप खुद से चेक नहीं करना है, खुद से डॉक्टर नहीं बनना है आपको। इसलिए 15 दिन तक इन सब चीज़ों को फॉलो कीजिए जो मैं आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट ये है कि अगर एक्सीडेंट में चोट लगा है या फिर कोई इंजरी हुई है तो उसके लिए आप अच्छे से अपने डेंटिस्ट के पास जाइए, अपना एक ओपीजी करवा लीजिए, जिससे कि आपको जो प्रॉब्लम है वो आपके एक्सरे में अच्छे से पता चल जाए। अगर कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं हुआ है तो आप बस मुंह को खोलना थोड़ा कम कर देंगे तो आपका धीरे धीरे जो है मसल्स का पेन या फिर मसल्स की स्वेलिंग कम हो जाएगी। उसमें एक सिंपल सा मेडिसिन आपका मिलेगा एंटी इन्फ्लामेटरी, जिसमें कि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। नेक्स्ट ये है कि अगर आपका अक्ल दांत निकल रहा है और उसकी वजह से जबड़े में दर्द है तो उसके लिए आप गुनगुने पानी में नमक मिला के कुल्ला कर सकते हैं। आप एक्सरे में अपने दांत के पोजीशन को देख सकते हैं, अगर वो बिल्कुल स्ट्रेट है, निकलने के पोजीशन में है तो वो निकल जाएगा इजीली, और अगर नहीं निकल रहा है तो आप अपने डेंटिस्ट से अपने दांतों का एक्सट्रैक्शन भी करवा सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि अगर आपने एक तरफ के दांतों को निकलवा दिया है जिससे कि आपका ऑक्लूजन अच्छे से नहीं बैठ रहा है तो आप वहाँ पे नकली दांत भी लगवा सकते हैं, आप कैपिंग ब्रिज लगवा सकते हैं, आप रिमूवल प्रोस्थेसिस लगा सकते हैं, जिससे कि आपका अच्छे से ऑक्लूजन बैठे, दोनों जबड़े पे प्रॉपर एक जैसा प्रेशर हो, जिससे कि आपके जबड़े का दर्द जो है वो कम हो जाए। और मैं बार बार बताते रहती हूँ कि आपको हैबिट से दूर रहना है। हैबिट या वो स्ट्रेस का हैबिट हो या फिर टोबैको च्यूइंग की हैबिट हो या फिर आप बिटर नट्स खाते हो, च्युइंगम खाते हो, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। आपको कम यूज़ करना है, क्वांटिटी में यूज़ करना है। बहुत ज़्यादा अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके लिए वो ठीक नहीं रहेगा। आप कितने भी मेडिसिन लीजिए, कितने भी आप ट्रीटमेंट अपना खुद से कर लीजिए घर पे, लेकिन अगर आप मसल्स को आराम नहीं देते हैं तो आपके मसल्स में जो दर्द है वो हमेशा बना रहता है। जिन लोगों को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है वो बहुत ज़्यादा लाउड बोलते हैं, लेकिन कुछ प्रोफेशनल्स भी ऐसे होते हैं जैसे टीचर हो, प्रोफेसर हो, इन लोगों को बोलने का ही काम होता है, वो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, स्पीच देते हैं, क्लासेस में पढ़ाना होता है। तो आप कोशिश कीजिए कि जब आप बोले तो थोड़ा स्लो बोले, जिसकी वजह से कि मसल्स जो है उस पर प्रेशर थोड़ा कम पड़े और आपको मुंह थोड़ा कम खोलना पड़े। अगर आपको बार बार जम्हाई आप लेते रहते हैं तो कोशिश कीजिए कि 2 उंगली से ज़्यादा अपना मुंह को मत खोलिए। और जब अगर आप मुंह को खोलते हैं और मुंह आप ऐसे टेढ़ा करके अगर आपको बात करने का आदत हो चुका है तो आप कुछ दिनों तक मिरर के सामने खड़े होकर के बात कीजिए। मिरर के सामने जब आप खड़े होकर बात करते हैं तो आप खुद से सीखते हैं कि आपको किस तरीके से बात करना होता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ जिन लोगों को ये समस्या हुई होगी उनके साथ ये वीडियो को शेयर कर सकते हैं, या अवेयरनेस के लिए भी आप जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आपको अगर कोई भी क्वेश्चन रहा होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट दीजिएगा, कोशिश करेंगे आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ शेयर करती रहूँगी, मिलते रहेंगे आपसे हर दिन। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने दांतों का ख्याल रखिएगा, अपना ओरल हाइजीन मेंटेन कीजिएगा और समय समय पर डेंटिस्ट चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये आपकी एक प्रायोरिटी बन जाती है, क्योंकि मुंह जो है वो आपके शरीर का एक आईना होता है। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय गाइस।